नमस्कार दोस्तों, सब्सक्राइब करें हमारे आधुनिक उपचार चैनल को और बेल आइकन को दबा दें हमारी सभी नए अपडेट पाने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे आधुनिक उपचार यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे बैद्यनाथ कंपनी की दवा एकीर्त पीलिहारी लौ के बारे में। हाँ दोस्तों, एकीर्त पीलिहारी लौ के बारे में दोस्तों, यह पूर्णतः हर्बल एवं आयुर्वेदिक दवा है। यह दवा लीवर, पीलिया वृद्धि की अच्छी दवा है और पेट के अन्य रोगों में पेट फूलना, अरुचि, भूख की कमी को दूर करता है। इस प्रकार के लीवर विकार में रोगी पित्ताशय, सूजन का पहले से पीड़ित होता है। वमन एवं रोगी को ठंड पसीना आता है। यह दर्द दाहिने कंधे की ओर प्रतीत होती है। इस रोग में पित्त की पथरी जब तक पित्ताशय में रुकी रहती है तब तक रोगी को किसी तरह की तकलीफ नहीं होती। कभी कभी पेट में दर्द मालूम होता है, किंतु जब यह पथरी पित्ताशय से निकलकर पित्तवाहिनी नली में आ पहुंचती है तब धीरे धीरे या जोर से पेट में एक तरह का असह्य दर्द पैदा होकर रोगी को एकदम व्याकुल कर देता है। इस प्रकार के भयंकर दर्द को पित्तशूल अर्थात एकीर्त का दर्द कहते हैं। जो शारीरिक परिश्रम न कर अत्यधिक मानसिक परिश्रम करते हैं अथवा बैठे बैठे दिन व्यतीत करते हैं, प्रोटीन और चर्बीमय खाद्य अधिक मात्रा में सेवन करते हैं, उन लोगों में इस रोग से पीड़ित होने की संभावना अधिक होती है। अधिकतर मोटी स्त्रियों को 40 से 50 वर्ष बाद ये बीमारी होता है। रोगी को धीरे धीरे या जोर से पेट में एक तरह का असह्य दर्द पैदा होकर रोगी को एकदम व्याकुल कर देता है। दर्द दाहिनी कोख से शुरू होकर चारों ओर फैल जाता है। दर्द कई घंटों से लेकर कई सप्ताह तक ठहर सकता है। पीलिया तिल्ली के लिए अच्छी दवा है। इसके सेवन से पेट की बढ़ी हुई तिल्ली कट जाती है और तिल्ली के बढ़ जाने से होने वाले ज्वर, बुखार, खांसी, सूजन तथा मंदाग्नि आदि रोग भी अच्छे हो जाते हैं। यकृत विकार, लीवर का बढ़कर अपने कार्य में असमर्थ हो जाना, गुल्म, मंदाग्नि, सूजन आदि में भी यह औषध फायदेमंद है। दोस्तों, इसके सेवन विधि की बात करें तो 1 से 2 गोली सुबह शाम खाली पेट ले सकते हैं ताज़ा जल से। इसके प्राइस के बात करें तो इसका प्राइस मात्र 10 ग्राम का 136 रुपये है। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें और साथ ही बेल आइकन को दबा दें। धन्यवाद।